आज मैं आपके लिए जो है ये अनबॉक्सिंग कर एक गिफ्ट मंगाया है मैंने, जो कि ये ब्लड प्रेशर ऑटोमेटिक मशीन है, जो कि मैं आपको अनबॉक्सिंग करके आज बताऊंगा कि ये जो है मशीन जो है किस तरह यूज़ करनी है। चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि किस तरह जो है उसको यूज़ करना है। ये देखिए मैंने शॉपक्लूज से मंगाया है और इसकी कीमत जो है ये नीचे देख सकते हैं आप, इसका बिल भी है और इसकी कीमत भी ये देखिए आप। मैंने COD मंगाया कैश ऑन डिलीवरी में, तो 1128 रुपये, वरना इसकी रेट 1099 रुपये ही हैं। थोड़ा ज़्यादा पैसा लगा है COD पे मंगाने पे। चलिए मैं इसको शुरू करता हूँ। अब ये देखिए मैं इसको जो है काटता हूँ इसको पेंसिल से। ये देखिए ब्लड प्रेशर ऑटोमेटिक मशीन जो है मैंने मंगवाई है। ये जो सील टूट नहीं रही है, आगे तोड़ता हूँ मैं इसको। ये देखिए मैंने इसको अनबॉक्सिंग किया है, इसमें बिल निकला है, ये देखिए। और ये बिल और अब मैं देखिए इसको कैंची से काटता हूँ और आपके सामने इसको जो है दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या आया है। ये देखिए जो है इसके से आइटम आप निकालते हैं। ये देखिए मैंने इसको निकाल दिया बाहर। अब ये देखिए जो है ब्लड प्रेशर मशीन का अपने पास जो है, ये देखिए। और ये साथ में इसका जो है बिल भी इसने साथ में दिया है। एक बिल इसने ऊपर दिया था, एक ही नीचे दिया। अब और देखते हैं कि इसके अंदर और क्या क्या है। चलिए खोल के मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इसके अंदर 4 तो सेल हैं, ये देखिए आप। और ये मशीन है, ये देखिए आप, ये मशीन है। और इसके अंदर ये है ब्लड प्रेशर नापने का पट्टा, और इसकी जो है ये है यूज़र गाइड, और इसके अंदर कुछ भी नहीं है। चलो अपन इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। ये देखिए इसको अपने अनबॉक्सिंग कर दिया। पीछे से देखिए यहाँ अपन जो है इसके अंदर सेल डालेंगे, ठीक है। इसको सेल डालते हैं। हाँ चलिए सेल डाल के मैं आपको शुरू करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए जो मैंने ये सेल हैं इसके अंदर खोल लिए हैं। अब सेल इसके अंदर मैं लगा लेता हूँ। एक सेल और है, ये रहा। चलिए ये सेल लगाने के बाद ये देखो ये स्टार्ट होने लगना है। देखो 2016 इस पर लिखा हुआ रहा है। ये देखो ये स्टार्ट हो गई है टेम्परेचर की मशीन। इसको आप सेट भी कर सकते हैं, MBM कर सकते हैं, और स्टार्ट भी स्टॉप भी इसको आप कर सकते हैं। अब ये देखिए अभी इसके साथ में ये भी देखते हैं। ठीक है, ये भी मैं आपको यूज़ करके। ये देखिए ये मैंने खोल लिया है पट्टा।
और इसके अंदर ये केबल निकली है। ये केबल देखिए, ये केबल इसके अंदर डालते हैं जो कहाँ सेट होगी। ये तो है BC 6V, शायद यहीं सेट होगी, तो सेट करके देखते हैं। ये सेट हो गई है और इसको जो है VVP मापते हैं। ये देखिए, ये मैंने केबल यहाँ लगवा दी है, ये साइड वाले के नीचे लगानी है। और ये देखिए, मैंने अपने वहाँ में ये पट्टा भी लगा लिया है। अब मैं आपको जो है स्टार्ट और स्टॉप करके दिखाता हूँ। अब ये देखो ऑटोमेटिक चल रहा है। ब्लड प्रेशर ये अपने आप दिखाएगा ऑटोमेटिक। ये देखो धीरे धीरे कम हो रहा है, ऑटोमेटिक आके ये रुक जाएगा। एक 127 और 91 है जो भी सही है।